तोता और तोते का बच्चा घर बनाने की सोचते हैं और ईंटें जमा करते हैं। बहुत ही मेहनत करने के बाद ईंटें जमा हो जाती हैं। फिर वे मटके में पानी भरने लगते हैं और घर बनाना शुरू कर देते हैं। कुछ ही दिनों में घर बनकर तैयार हो जाता है और तोता और तोते का बच्चा मजे से घर के ऊपर बैठे होते हैं। फिर अचानक पीछे से एक बड़ा तूफान आता है जो उनके घर को तोड़ देता है। तोता और तोते का बच्चा उदास हो जाते हैं